कॉम्प्रोमाइज़ कहते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ ज़रूरी होता है रिलेशनशिप में। ठीक है, करना बुरी चीज़ नहीं है, बट हर टाइम करना और कोई एक ही हमेशा कॉम्प्रोमाइज़ करे, ये तो गलत है ना। पता है, कॉम्प्रोमाइज़ तब तक करो जब तक आपको अच्छा लग रहा हो, किसी फोर्स में आकर नहीं। आपका मन करता है अगर अपने पार्टनर के लिए करने का तो कुछ गलत नहीं है, बट ये सोच कर करना कि अगर नहीं किया तो ये हो जाएगा, वो छोड़ देगा या देगी, फिर गलत है। वहाँ कॉम्प्रोमाइज़ मत करो।